भगवान ने जब रास में प्रत्येक के साथ दर्शन दिया और प्रत्येक पूर्णिमा को पार्वती भी वृंदावन जाती थी। और आज महादेव ने पूछ लिया, देवी कहाँ जा रही है? उसने कहा तुम चुपचाप रहो, वहां सब पुरुष एक ही गुरु से बाकी सब नाम है, तुम्हें नहीं। उनने कहा मैं भी चलूंगा, क्योंकि देह में ये पुरुष है और ये नारी है, पर जीवात्मा परमात्मा के सामने